स्ट्रेट केबल कनेक्शन बनाना कैसी है, उसके लिए रिक्वायर होंगे दो RJ45 कनेक्टर। और हमें जो कनेक्शन करना है, दोनों बोथ साइड आपको सेम कलर कोडिंग रखनी है। यानी फर्स्ट पे आपका ऑरेंज, सेकंड पे आपका ऑरेंज वाइट, थर्ड पे आपका ग्रीन, फोर्थ पे आपका ब्लू, फिफ्थ पे आपका ब्लू वाइट, सिक्स पे आपका ग्रीन वाइट, सेवन्थ पे आपका ब्राउन और एट पे आपका ब्राउन वाइट। सेम कलर कोडिंग आपको अदर साइड ही करनी है। यानी वन पे आपका ऑरेंज, सेकंड पे आपका ऑरेंज वाइट, थर्ड पे आपका ग्रीन, फोर्थ पे आपका ब्लू, फिफ्थ पे आपका ब्लू वाइट, सिक्स पे आपका ग्रीन वाइट और सेवन्थ पे आपका ब्राउन वाइट और एट पे आपका ब्राउन वाइट आएगा। तो याद कैसे करना है, हमें याद रखना है 1347 पे हमारा डार्क कलर आएंगे, यानी ऑरेंज, ग्रीन, ब्लू और ब्राउन आएंगे। और 2568 पे हमारे और डार्क विद लाइट कलर आएंगे, यानी वाइट के साथ जो कलर है हमारे ऑरेंज वाइट, ब्लू वाइट, ग्रीन वाइट, ब्राउन वाइट रहेंगे। तो 1347 और 2568 से हमें कलर कोडिंग को याद रखना है स्ट्रेट के। और हमें जो वायरिंग करनी है इसमें, जब से दो बोथ साइड हमने कलर कोडिंग रखनी है। स्ट्रेट केबल में हमारी जो केबल कनेक्शन होते हैं स्ट्रेट होते हैं, यानी वन वन से ही मैच करेगा, यानी ऑरेंज ऑरेंज से, ऑरेंज वाइट से ही रहेगा। थर्ड से हमारा और ग्रीन से ग्रीन रहेगा, ब्लू से ब्लू, यानी स्ट्रेट कनेक्शन होंगे हमारे। ये नहीं क्रॉस होंगे या रोल ओवर होंगे, यानी हमारे सिंपल स्ट्रेट कनेक्शन होंगे, वन से वन ही होगा, यानी ऑरेंज से ऑरेंज ही मैच होगा। और जो डेटा ट्रांसफ़र होगा आपका मेनली, वो होता है हमारी 4 पिन से होता है, यानी 1 2 और 3 6। मेनली जो वर्क होता है हमारा 1 2 3 6 पिन से ही हमारा डेटा ट्रांसफ़र होगा और रिसीव होगा। यानी डेटा हमारा वन एंड से अदर एंड तक 1 2 3 और 6 पिन से ही हमारा डेटा ट्रांसफ़र, यानी वन, फिर वन मीन्स ऑरेंज, टू मीन्स हमारा ऑरेंज वाइट, थर्ड मीन्स ग्रीन और सिक्स मीन्स हमारा ग्रीन वाइट। यानी इन 4 पिन से ही हमारा डेटा ट्रांसफ़र होगा। बाकी की पिन हमारी यूज होती है एज अ नॉइज रिड्यूस करने के लिए और क्रॉस ट्रैक रिड्यूस करने के लिए। हमारी बाकी की 4 पिन यूज होती है। यानी स्ट्रेट केबल कनेक्शन यूजली मेनली 4 पिन आपका कनेक्शन, यानी इसमें 4 पिन ही यूज होती है।